अक्सर देखा जाता है कि हमारे पास जो है वही चीजों में खुश रहना सीखे। हमारी गुणता हमारे जीवन को और भी ज्यादा रंगीन और खुशबूदार बना देती है। अक्सर देखा भी जाता है कि आपका स्वभाव आपके जीवन का सबसे अहम हिस्सा होता है, लेकिन इसी स्वभाव को किसी के आगे अगर आप चेंज कर देते हैं तो वह आपके लिए सबसे ज्यादा गलत बात है। अक्सर देखा जाता है कि लड़कियां हो या फिर लड़के, यदि किसी प्यार में पड़ जाते हैं और वह प्यार में पड़ने के बाद यदि लड़का कहता है कि आपका स्वभाव ऐसा अच्छा नहीं है, दूसरा बदल लीजिए, तो लड़की थोड़ा सा परिवर्तन करने को तैयार हो जाती है। और यदि लड़की कहती है लड़के को परिवर्तन करने के लिए, तो थोड़ा अगर वह सच्चा प्यार करता है तो थोड़ा चेंज वह भी हो जाता है। लेकिन एक दूसरे को एडजस्ट करने के लिए अच्छी बात है कि एक दूसरे के स्वभाव को थोड़ा बहुत बदलना चाहिए, लेकिन पूरी तरह बदलना ये वहाँ की बात है। अक्सर देखा जाता है कि आप अपने स्वभाव को पूरी तरह से चेंज कर लेते हैं और लेकिन आपका स्वभाव ही आपकी पहचान होती है। नाम तो पहचान होती है, उसके साथ साथ आपका स्वभाव। यदि आप किसी से मिलते हैं तो नाम के बाद आपका दूसरे नंबर पर स्वभाव आता है। यदि आपके किसी से मिलने के बाद कोई व्यक्ति आपकी तारीफ करता है तो सबसे पहले यही कहेगा कि वह व्यक्ति उसका स्वभाव बहुत ही अच्छा था। बोलने वाइज में देखा जाए तो वह बहुत प्यार से बोलता है या फिर सबकी रिस्पेक्ट करता है। तो अपने नेचर को बिल्कुल मत बदलिए, क्योंकि प्रकृति का यही गुण है कि अपनी नेचर को उसी तरह से बनाए रखिए जो आपकी गुणता है, क्योंकि आपकी गुणता आपके जीवन को सफल बनाती है। और आपके जीवन को सफल बनाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप अपनी चीजों को सही से रखें, सही से कार्य करें और अपने जीवन में उस चीज को प्राप्त करें जो से आप पाना चाहते हैं। लेकिन अपने स्वभाव को बिना बदले, क्योंकि पूरी तरह से स्वभाव बदलना आपके जीवन का कोई नियम नहीं है। अपने जीवन को और भी ज्यादा अच्छा बनाने के लिए जरूरी है कि अपने गुण को अपने पास ही रखिए, अपनों से दूर मत कीजिए। यदि आपकी जो स्वाभाविकता है, जो आपकी सरलता है, वह चीजें यदि आप अपने आप से दूर करते हैं तो आप अपनी चीजों की यानी कि अपनी परछाई खो सकते हैं। तो अपनी स्वाभाविकता को चेंज ना करें और अपने जीवन को अच्छे से एंजॉय करें। मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।